بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈز، ویلکم کرتا ہوں میں آپ کو اپنے یوٹیوب کے چینل پر، اور آج کی ویڈیو بہت ہی امپورٹنٹ ہونے جا رہی ہے، اور وہ دوست تیار ہو جائیں جو کہ یوٹیوب کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں اور اس کنفیوژن میں ہے کہ ہم کون سا ویڈیو جو ایڈیٹر ہے وہ کون سا یوز کریں، اپنے سسٹم کی جو سکرین ریکارڈنگ ہے وہ کیسے کریں، اور کون سا سافٹ اس میں یوز کرنا چاہیے۔ تو میں آپ سب دوستوں کو یہی ریکمینڈ کروں گا کہ آپ کیمٹاسیو اسٹوڈیو کو یوز کریں، وہ بہت ایزی بھی ہے اور اس میں سہولیات بھی بہت ہیں۔ ابھی وہ سافٹ ویئر جو ہے اپ گریڈ ہوتا جا رہا ہے، اس میں کافی سارے جو ہیں سہولیات وہ بڑھتی جا رہی ہیں۔ میں آپ کو یہی ریکمینڈ کروں گا کہ آپ کیمٹاسیو اسٹوڈیو یوز کریں، اور میں اس کا مکمل کورس بنا کے اپلوڈ کرنے والا ہوں کہ آپ سب دوستوں کو آسانی ہو، اس میں کوئی مشکل پریشانی ہو۔ تو آج کی جو پہلی ویڈیو ہے وہ اسی سے ریلیٹڈ ہے کہ ہم کیمٹاسیو اسٹوڈیو پہ ورک کیسے کریں، اپنی اسکرین ریکارڈ کیسے کریں، اور اس کی مکمل جو سیٹنگ ہے وہ کیسے کرنی ہے۟ مکمل میں آپ کو کورس انشاءاللہ 4 سے 5 ویڈیو میں بنا کے اپلوڈ کر دوں گا، تاکہ آپ سب دوستوں کو آسانی رہے اور آپ آسانی سے سیکھ سکیں، اور ساتھ ساتھ اس پہ کام کریں گے کہ ہم نے فل اپنی ویڈیو کو ایڈٹ کیسے کرنا ہے، وہ ساتھ ویڈیو جو ہیں وہ چلتی رہیں گے۔ کورس فی الحال میں آپ کو بنا کے اپلوڈ کروں گا کہ آپ نے نارمل اس کو کیسے سیکھنا ہے اور اس میں ورکنگ کیسے کرنی ہے۔ تو آئیے چلتے ہیں سب سے پہلے کیمٹاسیو اسٹوڈیو میں۔ کیمٹاسیو اسٹوڈیو کو آپ نے انسٹال کرنے کے بعد جو ہے اوپن کر لینا ہے۔ اگر آپ کے پاس یہ سافٹ ویئر نہیں ہے تو میں اس ڈسکرپشن میں کیمٹاسیو اسٹوڈیو کا جو لنک ہے وہ دے دوں گا، آپ وہاں سے اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور انسٹال کرنے کے بعد آپ اس کو ایزی یوز کر سکتے ہیں، اور اپنے سسٹم کی جو اسکرین ریکارڈنگ ہے وہ بھی کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ اپنی ویڈیو جو ہے وہ بھی ایڈٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ فرسٹ آف آل میں آپ کو فائل کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں، یہاں پہ یہ آپشنز ہیں۔ تو یہاں پہ نیو پروجیکٹ اور اوپن پروجیکٹ اور ریسنٹ پروجیکٹ، یہ ڈیٹیلز وغیرہ آ رہی ہیں، اور اس کے بعد آپ نے یہ سیو کا ہے وہ سمپل، یہ سب میتھڈ ساروں کو تقریباً آتے ہیں جو تھوڑا بہت پہلے کام کرتے ہیں، جن کو کچھ نالج ہے اور جن کو مطلب نہیں پتہ کہ ہم نے اس پہ سافٹ ویئر پہ کیسے کام کرنا ہے، تو ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ میں یہ فرسٹ آف آل ان کو بتا دوں۔ یہاں پہ آپ نے نیو جو پروجیکٹ ہے وہ اوپن کر لینا ہے، جیسے ہی اوپن کریں گے تو اس طرح کی اسکرین آپ کے سامنے ہو جائے گی، اور یہاں پہ فرسٹ آف آل جو ہے میڈیا۔ اب میڈیا میں یہ دو چیزیں آپ کے سامنے آئیں گی۔ فرسٹ آف آل میڈیا میں یہاں پہ آپ جو ہے جو ویڈیو بھی امپورٹ کر سکتے ہیں، امیج بھی امپورٹ کر سکتے ہیں، اور اپنی آڈیو جو ہے وہ بھی امپورٹ کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پہ اگر آپ امپورٹ کرنا چاہتے ہیں اپنی ویڈیوز وغیرہ، امیج وغیرہ، آڈیو، کوئی بھی سانگ ہے یا جو بھی چیز ہے، آپ یہاں پہ ان کو امپورٹ کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ سمپل آپ نے امپورٹ پہ کلک کرنا ہے، اس کے بعد یہاں پہ اپنا جس لوکیشن پہ آپ نے جو چیز امپورٹ کرنی ہے وہ کر سکتے ہیں۔ سمپل کے طور پہ میں یہاں پہ یہ امپورٹ کر دیتا ہوں، یہ دیکھیں یہ آڈیو یہاں پہ امپورٹ ہو چکی ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ دوبارہ کوئی امپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو امپورٹ میڈیا پہ کلک کریں گے، اور دوبارہ اپنی جو بھی ہوگا وہ امپورٹ کر سکتے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد ہم یہاں پہ آ جاتے ہیں لائبریری میں۔ لائبریری میں کیا ہے، یہاں پہ آپ کو کافی سارے چیزیں مل جائیں گی، آئیکنس مل جائیں گے۔ آپ اپنے چینل کا، یوٹیوب کے چینل کا انٹرو آؤٹرو وہ بنا سکتے ہیں، لوور تھریڈ کے جو افیکٹ ہیں وہ بنا سکتے ہیں۔ آپ یہاں سے کافی چیزیں جو ہیں وہ سیکھ سکتے ہیں، اپنے چینل کے لیے بنا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں آئیکن، یہ بلڈنگ وغیرہ جو ہیں اگر ڈبل کلک کریں گے تو یہاں سے اس طرح کا جو آئیکن ہے وہ شو ہو جائے گا۔ تو اس میں کافی سارے آئیکنز آپ کو مل جائیں گے۔ اس کے بعد یہ دیکھیں یونیورسل، یہاں پہ آپ کو کافی سارے آئیکن جو ہیں وہ مل جائیں گے۔ اسٹار کا دیکھ لیتے ہیں، یہ دیکھیں۔ تو اس کے بعد یہاں پہ امپورٹر جو ہے یہ موشن گرافک چلے جاتے ہیں، ٹھیک، اور یہاں پہ ہم یہ والا انٹرو سیٹ کر لیتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہاں سے آپ سیٹ کر کے اپنے یوٹیوب کا جو انٹرو ہے وہ بنا سکتے ہیں۔ اس کو ایڈٹ کیسے کرنا ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ تو یہاں پہ آپ رائٹ کلک کریں گے، ایڈ ٹو ٹائم لائن ہو جائے گا، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے۔ اور یہاں سے اس میں سب سے پلے کر لیتا ہوں، جیسے ٹیکسٹ آئے گا یہاں سے پلے کر لیتے ہیں۔ تو جیسے ٹیکسٹ آئے گا آپ نے اس پہ ڈبل کلک کرنا ہے، جیسے ڈبل کلک کریں گے تو یہ ایڈٹ میں چلا جائے گا۔ تو یہاں پہ آپ اپنے چینل کا جو نام ہے وہ دے سکتے ہیں، یا جو بھی آپ ٹائٹل رکھنا چاہتے ہیں وہ آپ دے سکتے ہیں۔ ایگزامپل کے طور میں یہاں پہ لکھ دیتا ہوں، یہ میں اپنے چینل کا نام دے دیتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد یہاں سے آپ اس کی کلرنگ بھی سلیکٹ کرنے کے بعد یہاں سے آپ اس کی کلرنگ جو ہے وہ بھی چینج کر سکتے ہیں، کوئی سی بھی کلرنگ کر سکتے ہیں، اور یہاں سے اس کا سائز بھی چھوٹا کم کر سکتے ہیں۔ دیکھیں،
कर सकते हैं, यहाँ से सेंटर राइट लेफ्ट राइट जो भी आप रखना चाहें वो ईजिली कर सकते हैं, यहाँ से कलरिंग का इफ़ेक्ट भी दे सकते हैं। और इसके बाद आप आ जाएं यहाँ पे इसके नीचे लोअर थ्रेड। अब इसका क्या काम है लोअर थ्रेड में, ये देखें लोअर थ्रेड में आई और यहाँ पे काफ़ी सारे आपके पड़े हैं। तो काफ़ी सारी वीडियोज़ में आपने देखो कि नीचे सब्सक्राइब का जो है वो पट्टी सी चल रही होती है, ये देखें वो इस तरह की है। तो आप भी अपने जो लोअर थ्रेड है वो चैनल के लिए बना सकते हैं आसानी से, इसमें काफ़ी सारी जो सहूलियात हैं वो आप उसको फॉलो करके अपनी एक अच्छी सी वीडियो क्रिएट कर सकते हैं। तो इसमें काफ़ी सारे मतलब अच्छे इफेक्ट हैं, आप काफ़ी सारे यहाँ पे अपने आज लोगो लगा सकते हैं और उसके बाद यहाँ पे अपना नाम चेंज करके अपने चैनल का नाम दे सकते हैं, तो ये वीडियो में आप सेट कर सकते हैं। और इसके बाद हम आ जाते हैं यहाँ पे एनिमेशन पे। अब यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन जो हैं वो हैं मतलब समझने के हैं। यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल स्टाइल जो है बेसिक है, बेसिक में आप यहाँ पे ये वाला बॉक्स ले, पहले वाले मैं डिलीट कर देता हूँ। अब यहाँ पे हम ये बॉक्स ले लेते हैं, बॉक्स को डबल क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आप अपना कोई सा भी, काफ़ी सारी वीडियोज में देखते होंगे जो डायरेक्शन है वो आ रही होती हैं, मतलब वीडियो में इस तरह के आइकन लगे होते हैं, तो आप यहाँ से भी इनको एडिट करके जो भी मैटर यहाँ पे देना चाहें दे सकते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ क्लिक, ठीक है। तो इसको आप यहाँ पे साइज इसका भी छोटा बड़ा कर सकते हैं, देख सकते साइज छोटा बड़ा होगा। यहाँ से आप इसकी कलरिंग वगैरह वो भी चेंज कर सकते हैं, कोई सा भी कलर आप यहाँ से दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम आ जाते हैं, उसके बाद ये जो बॉक्स है इसकी भी आप कलरिंग जो है वो चेंज कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए कलर इसका चेंज हो गया, ओपेसिटी इसकी कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। और सॉलिड है जो भी आप यहाँ पर रखना चाहें उसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे इस बॉक्स को आप आउटलाइन भी दे सकते हैं और उसका कलर जो है वो भी चेंज कर सकते हैं, ये देखें, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसका कलर भी इसी तरह से जो है वो चेंज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ये एक पट्टी है जो नीचे वीडियोस के नीचे लगाई जाती है, ये देखें, इसको आप यूज़ करके यहाँ पर अपना मैटर दे सकते हैं। मेरे भी काफ़ी वीडियोस इस तरह की जो है वो लगी हुई है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपना मैटर जो है वो दे सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप जो भी लिखना चाहें एडिट करके यहाँ पे दे सकते हैं, यहाँ पे सेंटर ऊपर जो भी करना चाहें लिख सकते हैं। यहाँ से इसी तरह ही आप इसको कलरिंग दे सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आप पट्टी का भी कलर चेंज कर सकते हैं, देखिए पेस्ट कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। यहाँ से आप इसको ऑनलाइन भी दे सकते हैं और इसको ये कम ज़्यादा भी आप कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद हम यहाँ पे आ जाते हैं ये एरो के निशान पे। अब एरो का स्टाइल आपको ये डायरेक्शन वीडियोज में जो आइकन लगे होते हैं ये इंटेंसिव का होते हैं, देखें जो कैमरास्ट स्टूडियो में जो वीडियोज बनाते हैं जो डायरेक्शन देते हैं वो यहीं से उठाए होते हैं। यहाँ से आप इसके जो है कितने कम ज़्यादा कर सकते हैं, क्वालिटी भी कम ज़्यादा कर सकते हैं और साइज भी कलरिंग भी उसी तरह सेम जिस तरह पिछले आइकन को हमने चेंज किया जहाँ से साइज बड़ा भी कर सकते हैं। चलिए आप इसको करके खींच सकते हैं, जो भी ट्रैक्शन आप देना चाहें यहाँ से दे सकते हैं। ये सारे आइकन जो आप यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको लगता है कि आपकी वीडियो में इनकी ज़रूरत है तो आप इनको यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे आ जाते हैं ब्लर वाले पे, सॉरी ये है शेप्स पे। अब शेप यहाँ से आपको जो सी आपके हिसाब से अगर वीडियो में इस्तेमाल होती है तो आप यहाँ से कोई सी भी शेप जो है वो उठा सकते हैं और लगा सकते हैं। इसी तरह उसका भी कलर आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, प्लास्टिक कम ज़्यादा यहाँ से आप कर सकते हैं, ठीक है। और आउटलाइन भी इसी तरह अगर आप देना चाहें तो दे सकते हैं। और इसके बाद हम यहाँ पे आ जाते हैं ब्लर एंड हाईलाइट। इसमें क्या होगा, कुछ वीडियो में आप देखते हैं कुछ मैटर या इमेज वगैरह जो भी जो क्रिएटर होता है उन्हें दिखाना चाहता है उसको ब्लर कर देता है, तो वो यहाँ से ब्लर करता है। ये देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल ये ऑप्शन है सारे, इनको आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से आप ले लें और इसको मैं चौली पट्टी पर जाते हैं, ब्लर हो यहाँ से आप इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, कम होता जा रहा है और ये ज़्यादा इसकी जो ब्लरनेस है वो आप कम ज़्यादा यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद ये है, इसको आपने कैसे यूज़ करना है,
अंदर वाला जो है हिस्सा, बाहर वाला उसने ब्लर कर दिया, अंदर वाला उसको तो उसने शो कर दिया। इसका ये तरीका, यहाँ से भी आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आप ये वाला ले लेते हो, ठीक है। इसने भी आपको वो हिडन कर दिया थोड़ा सा, यहाँ से भी कुछ कलरिंग वगैरह चेंज कर सकते हैं, ठीक है। उस पट्टी से अलग उसका वो जो है वो बना दिया, अगर आप इसको ये देना चाहें, ये देखें अलग से उसने कलर दे दिया। और यहाँ पे इसको हम यूज़ कर लेते हैं, इसको भी आप यहाँ से कम ज़्यादा पेस्टिस की कम ज़्यादा कर सकते हैं, और यहाँ से इसकी जो है कलर वो भी दे सकते हैं, कर देते हैं। और यहाँ पे ये जो है ये भी कलर वाला है, ये देखें ये जो राइटिंग होगी वो जस्ट ब्लर कर देगा, जो भी लिखाई होगी उसको ब्लर कर देगा, इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं, ब्लर कर ये कलर होगा। इसके बाद यहाँ पे ये जो काफ़ी वीडियोस पे जो ये इस तरह के क्लिप चल रहा होता है, तब तक मैं ये वीडियो प्ले करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे इस वीडियो को प्ले होगा, ये काफ़ी सारी वीडियो में आपने देखा होगा। उसके बाद यहाँ से कोई सा भी आप जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ये शो होगा, ठीक है। तो यहाँ से आप इसकी कलरिंग वो भी चेंज कर सकते हैं, सेम वही मेथड है, बिल्कुल आसान है कैमरा, इसमें कोई मुश्किल नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। और वीडियो जो है वो लंबी होती जा रही है, और मैं जितना समझाने बैठ जाऊँ, ये माशाल्लाह सॉफ्टवेयर ऐसे हैं कि जितना बताएं कम है। और अब आप दोस्तों ने इसी को सीखना है, इंशाल्लाह इसमें काफ़ी सारी सहूलियात जो है वो आपको मिलेंगी वीडियो एडिट करने की, ठीक है। और उसके बाद ये है अपना जो भी आप की शो करना चाहें कि आपने कौन सी की यूज़ की है, यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ से आप अपने कीबोर्ड से कोई सा भी ऑप्शन है वो सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी सेलेक्ट करेंगे आप, कंट्रोल है जो भी आप अपना यहाँ पे देना चाहें वो दे सकते हैं, ठीक है। कीबोर्ड से आप इसको ट्रैक कर सकते हैं, यहाँ से चेंज हो जाएगा खुद को। उसके बाद सेम यहाँ से आप इसको चेंज भी कर सकते हैं, जैसे ग्रे कलर आउटलाइन जो भी देना चाहें आप इसको दे सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप सब दोस्तों को पसंद आई होगी, और वीडियो मुकम्मल बना के अपलोड करूँगा, ताकि आप सब दोस्त के लिए और दूसरी किसी चीज़ का कोर्स बनाना चाहें आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग तो आप बना सकें। और एंड में थोड़ा सा ये है कि मैं आपको चलें वो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बता देता हूँ कि आगे हमने क्या करना है, और अगली वीडियो तक आप मेरा वेट कीजिए, और तब तक ये सेटिंग आप सीख तो उसको डाउनलोड कीजिए और इंस्टॉल करके वर्किंग शुरू। थैंक फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।